एक गरीब शिकारी के पास एक भालू और एक तोता था। तोता हर दिन शिकारी को जंगल में शिकार ढूंढने में मदद करता था। एक दिन तोता कांटे से घायल हो गया। शिकारी बोला, अब तो मेरे किसी काम का नहीं। उसने तोते को जंगल में छोड़ दिया। तोता आंसुओं में डूबा हुआ था। तभी भालू वहां आया और बोला, मत रो, मैं हूं ना। भालू ने तोते की देखभाल की और उसे फिर से उड़ने लायक बनाया। तोता बोला, सच्चा साथी वही है जो साथ निभाए। फिर मजाक में बोला, अब तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो।